नमस्कार दोस्तों, गैजेट्स.शिक्षा वेबसाइट की यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मेरा नाम है अमर। दोस्तों, इस प्रेजेंटेशन में मैं यहाँ डिस्कस करूँगा बेस्ट वॉशिंग मशीन अंडर 10,000 रुपीज़, 10,000 रुपये से कम कीमत में बढ़िया वॉशिंग मशीन। दोस्तों, इस प्रेजेंटेशन में आगे मैं आपको बताऊंगा 10,000 रुपये से कम कीमत में दो बढ़िया हाई कैपेसिटी वॉशिंग मशीन, जिसमें से पहला है ओनिडा ब्रांड का यह वॉशिंग मशीन मॉडल। इसकी अभी की कीमत है मार्केट में 8,990 रुपये और इसकी लॉन्ड्री कैपेसिटी है 8 kg। यह एक सेमी ऑटोमेटिक टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन है। दोस्तों, 10,000 रुपये से कम कीमत में हाई लॉन्ड्री कैपेसिटी के साथ दूसरा बढ़िया वॉशिंग मशीन है कोरियो बिग बाजार ब्रांड का। कोरियो ब्रांड की इस वॉशिंग मशीन मॉडल की अभी की कीमत है मार्केट में 9,990 रुपये और इसकी लॉन्ड्री कैपेसिटी है 9 kg। दोस्तों, 8,000 से 10,000 रुपये के प्राइस रेंज में यही दो हाई लॉन्ड्री कैपेसिटी वाली वॉशिंग मशीन अभी अवेलेबल है मार्केट में। इन दोनों का फीचर्स, फंक्शंस एंड परफॉर्मेंस लगभग एक समान है। अतः इन दोनों में से जिसका भी वॉश कैपेसिटी आपके परिवार के सदस्यों की संख्या के अनुसार उपयुक्त है, आप उसे खरीद सकते हैं। दोस्तों, ओनिडा और कोरियो ब्रांड के इन दोनों बढ़िया वॉशिंग मशीन के बारे में विस्तार से जानने के लिए आइए गैजेट्स.शिक्षा पर। इस आर्टिकल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको। वहां आपको इन दोनों बढ़िया वॉशिंग मशीन का पूरा रिव्यू, स्पेसिफिकेशन, कीमत, वारंटी, साथ ही खरीदने का लिंक, पूरी जानकारी मिल जाएगी। तो दोस्तों, आइए जानते हैं 8,000 से 10,000 रुपये के प्राइस रेंज में दो बढ़िया हाई लॉन्ड्री कैपेसिटी वाली वॉशिंग मशीन के बारे में। शुरुआत करते हैं ओनिडा ब्रांड की इस वॉशिंग मशीन मॉडल से। इसकी अभी की कीमत है मार्केट में 8,990 रुपये और इसकी लॉन्ड्री कैपेसिटी है 8 kg। और इसके खास टेक्निकल फीचर्स हैं। इसमें दिए गए हैं 3 वॉश प्रोग्राम्स, डेलिकेट, नॉर्मल एंड हैवी। धुले हुए कपड़े को सुखाने के लिए इसमें है एयर ड्रायर। इस वॉशिंग मशीन के दमदार एयर ड्रायर से कपड़े बहुत हद तक सूख जाते हैं। बस आपको थोड़ी देर के लिए उसको धूप में डालना पड़ेगा और उसके बाद वह आयरन के लिए पूरी तरह से तैयार हो जाएगा। इस वॉशिंग मशीन का स्पिन स्पीड है 1450 RPM और इसकी कैपेसिटी कुछ इस प्रकार है 8 kg वॉश एंड 5 kg स्पिन। कपड़ा धुलने से पहले इस वॉशिंग मशीन में 20 मिनट तक भिगोया जाता है ताकि रेशों में अटके हुए मैल और धूलकण ढीले हो जाएं और धुलाई में बड़े आसानी से बाहर हो जाएं। और इस कारण यह वॉशिंग मशीन कपड़े को देता है बढ़िया धुलाई। साथ ही कपड़े में से जिद्दी दाग को रगड़ कर छुड़ाने के लिए यह वॉशिंग मशीन आता है बिल्ट इन ब्रश के साथ। ओनिडा ब्रांड के इस बढ़िया वॉशिंग मशीन में मैजिक फिल्टर के भी फीचर हैं, जिसके द्वारा वॉशिंग मशीन को अंदर से साफ रखा जाता है। इस वॉशिंग मशीन में कपड़े की धुलाई और बढ़िया से हो, इसके लिए इसमें दिया गया है स्पिन शावर के फीचर, जिसमें धुलते हुए कपड़े पर पानी का फव्वारा छोड़ा जाता है। ओनिडा ब्रांड देती है अपनी इस बढ़िया सेमी ऑटोमेटिक टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन पर 2 साल की वारंटी। तो दोस्तों, अब आइए जानते हैं ओनिडा ब्रांड की इस बढ़िया 8 kg लॉन्ड्री कैपेसिटी वाले टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन के बिल्ड फीचर्स। इस वॉशिंग मशीन का बॉडी हाई क्वालिटी फाइबर में बना हुआ है और इसीलिए यह रस्ट प्रूफ है। प्लास्टिक बॉडी वाले वॉशिंग मशीन को चूहे अक्सर नीचे से कुतर देते हैं, इसीलिए इस वॉशिंग मशीन को चूहे से सुरक्षित रखने के लिए इसके बेस को रैट प्रूफ किया गया है। इसमें है 400 वाट का वॉश मोटर, वहीं 160 वाट का स्पिन मोटर, वहीं इसके चारों पैरों में व्हील्स हैं। साथ ही इसमें है ट्रांसपेरेंट लिड, यानी कि इसका ढक्कन पारदर्शी है, वॉश कंप्लीट बजर एंड ड्रेन हाउस। तो दोस्तों, अब आइए जानते हैं 10,000 रुपये से कम कीमत में दूसरा बढ़िया हाई लॉन्ड्री कैपेसिटी वाले वॉशिंग मशीन, जो कि है कोरियो बाय बिग बाजार ब्रांड का। इस कोरियो वॉशिंग मशीन मॉडल की अभी की कीमत है मार्केट में 9,990 रुपये और इसकी लॉन्ड्री कैपेसिटी है 9 kg। अब आइए जानते हैं इसके खास टेक्निकल फीचर्स। इसमें दिए गए हैं 3 वॉश प्रोग्राम्स, जेंटल, नॉर्मल एंड हैवी। इसमें है जेट एयर ड्रायर के फीचर धुले हुए कपड़े को सुखाने के लिए। इस वॉशिंग मशीन में कपड़े को धोने से पहले 20 से 25 मिनट तक भिगो सकते हैं और इसमें बिल्ट इन स्क्रबर भी है कपड़े में से जिद्दी मैल को रगड़ कर धोने के लिए। साथ ही दिए गए मैजिक फिल्टर के ऑप्शन वॉशिंग मशीन को अंदर से साफ रखने के लिए। कोरियो बाय बिग बाजार ब्रांड अपनी इस बढ़िया वॉशिंग मशीन पर देती है 2 साल की वारंटी। तो दोस्तों, अब आइए जानते हैं कोरियो बिग बाजार ब्रांड की इस बढ़िया हाई लॉन्ड्री कैपेसिटी वाले वॉशिंग मशीन के बिल्ड फीचर्स। इसका बिल्ड काफी मजबूत है। इसकी बॉडी में है डबल लेयर और साथ ही इसका बॉडी रस्ट प्रूफ है। चूहे से बचाने के लिए इस वॉशिंग मशीन के बेस को रैट प्रूफ किया गया है। इसके अलावा इसमें है ट्रांसपेरेंट लिड, बजर एंड ड्रेन हाउस। दोस्तों, इन दोनों सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन का लगभग सारे फीचर एक समान है, लेकिन वॉशिंग परफॉर्मेंस ज़्यादा बढ़िया है ओनिडा ब्रांड की वॉशिंग मशीन का। वहीं बिल्ड क्वालिटी ज़्यादा बढ़िया है कोरियो बिग बाजार ब्रांड की वॉशिंग मशीन का। दोनों की कीमत में 1,000 रुपये का फर्क है।
इन दोनों में से कौन सा खरीदना चाहिए, कौन सा आपके लिए बेस्ट होगा, यह निर्णय मैं आप पर छोड़ता हूँ। दोस्तों इन दोनों हाई कैपेसिटी वॉशिंग मशीन को खरीदने का लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। दोस्तों अगर आपको यह प्रेजेंटेशन पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, इस पर कमेंट कीजिए, इसे आप अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम।